न्यू अपडेट में आ चुकी है मॉन्स्टर ट्रक। तो आपका सबको कुछ चीट कोड बता देता है भाई। तो करना आपको क्या है कि जो जैसा गाड़ी हो उसका नंबर डायल करने से पहले आपको 0 लगा देना है। जैसे मैं करता हूँ, मेरे को मंगाना जैसे फॉर्च्यूनर, तो उसके पहले मैंने 0 लगाया फिर 1000। मतलब आपको जो गाड़ी की मंगाना है वो गाड़ी में आप कर सकते हो। पर भाई ये कुछ कुछ ही गाड़ी में होता है, हर एक गाड़ी में नहीं।